उम्र सारी। Oh no! गा पदा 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 प गा पदा सा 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 गा पदा पदा पदा। सही खेल गया बेंच। अरे तो मैं क्या करूं, थप्पड़ मार दूं अपने दो। यार आदत है मेरी बेंच। अखंड चुतिया का बेंच। अरे मैं कोई दल्ला हूं। मार दे मुझे, मार दे। जागते रहो। भाई की इज्जत डुबा दी बेंच। घटिया आदमी है बेंच, एक नंबर का घटिया आदमी। घंटा बेंच। क्या कर रहा है ये? चुप हो जा। ऐसा क्यों बेंच? ओके। ओ बेंच, आई गॉट इट। अरे कुछ तो बोल। अपने बाप से बोलियो कमीने। अबे ओ चूतिया है क्या? आए। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा क्या बोल रहे हो। ओए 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 ओए। कुछ गड़बड़ लग रही है बेंच। अरे सरल भाषा में बोलो यार। मेरा मुंह में लोगे। क्या बात है, अपने बाप से भी ऐसी बात करता है। My grandfather loved पुड्डी। हमें हद हो गई बेंच। बचा लो यार, भाई की इज्जत डूब जाएगी बेंच। उनके लोड़े लग गए, लोड़े लोड़े। मुंह में लेगा। और बता। मस्त बड़ा मस्त है। मुझे चक्कर आ रही है। क्या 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 क्या? हाय बेबी। अबे फिर चूतिया पास हो गया। सही खेल गया बेंच। मैं कह रहा हूँ भाग यहाँ से। अजीब भूतिया तो एसोल था बेंच। Thank you so much guys for watching this video. Do subscribe to my channel and next time I'll be back with a new video. चल बोजड़ी के। ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादर चोद के बच्चे। इतने गांड फटी के ये बड़वे। किसे कह रहा? भोसड़ी का जहाँ से लिख रहा यही ठूस दूंगी जितने हैं तुम सारे का सारे। तारा लो का बेटी का बूढ़ में चोदो, तारा दादी का चोदो, तोरा साथ खानदान का बेटी का चोदो। जिसने नहीं देखा वो भी बेटी चोद, जिसने फेंका वो भी बेटी चोद। अपना अपना बेटी का बूढ़ दोसन चोदी। सब बेटी चोद, सब बेटी चोद, सब बेटी चोद, सब बेटी चोद। अगर बेटी का चोदो। ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, चलो ये करके दिखाओ।
अरे कहना क्या चाहते हो? भोसड़ी के मदर चौथ बहन के लोड़े, मच्छर की झाट, गांडू मोटी चूतते ही तख्तों के सौदागर। भोसड़ी के मदर चौथ बहन के लोड़े, मच्छर की झाट, गांडू मोटी चूतते ही तख्तों के सौदागर। घंटा वैंचू तो कह देना हाय आई एम फ्रॉम बैंचू। यहाँ बीफ खाना बैन, बीफ बेचना बैन, घर पे रखना बैन, घर से निकलना बैन। It's the one and only Digo Double G.